अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल खानेवाल मोटर्स। आज अपने दोस्तों के लिए लेकर आए हैं दबंग 85। इसकी मुकम्मल मालूमात देंगे। मालिक रब्ता नंबर इंशाल्लाह इस वीडियो में दिया जाएगा। अगर आप भी किसान दोस्त हैं, अपने ट्रैक्टर और ज़राइलात सेल करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सअप नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। इसके साथ आपको लेज़र करा भी मिल जाएगा। अगर कोई भी भाई लेना चाहता हो तो लेज़र करा भी मिल जाएगा। लोकेशन खानेवाल की है। खानेवाल में ये दोनों चीज़ें खड़ी हैं एक ही मालिक के पास, और टोटल जेन्युइन कंडीशन में, अच्छी कंडीशन में, बहुत ही अच्छी कंडीशन में, मुनासिब कीमत में आपको ये दबंग 85 आपको मिल जाएगा। बहुत ही साफ़ कंडीशन है। देख सकते हैं जी आप दोस्तों के सामने है जी। इसकी कंडीशन की अगर हम बात करें तो बहुत ही अच्छी कंडीशन में और बहुत ही साफ़ कंडीशन में, कलर जेन्युइन कलर है, अच्छी कंडीशन में। फ्रंट में आपको जंगला भी मिल जाएगा। और लोकेशन है जी इसकी खानेवाल, अच्छी कंडीशन में, साफ़ कंडीशन में, बिल्कुल। ट्रैक्टर जो है बहुत ही कम चला हुआ है। ये देख सकते हैं ये आप दोस्तों के सामने है। एंड पे आपको ट्रैक्टर का साउंड और जो लेज़र करा की परफॉर्मेंस है वो भी आपको दिखाएंगे। और मज़ीद मालूमात के लिए मालिक का रब्ता नंबर भी दिया जा रहा है, उस नंबर पर आप रब्ता भी कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपके साथ पूरा ताउन किया जाएगा। जो डिमांड होती है वो मालिक की होती है, उसमें हमारा कुछ नहीं होता है। कमी पेशी वो मालिक के साथ आप बात कर लें तो इंशाल्लाह कमी पेशी भी ज़रूर हो जाएगी। ये देख सकते हैं जी इसकी कंडीशन, जग तक जो है, स्पिंडल तक, कलर जो है आप दोस्तों के सामने है। जेन्युइन कलर, अच्छी कंडीशन में, साफ़ कंडीशन में। लोकेशन है जी खानेवाल, दबंग 85 2017 मॉडल, अच्छी कंडीशन में, साफ़ कंडीशन में, टोटल जेन्युइन कंडीशन में आप दोस्तों के सामने जी। इसके साथ आपको लेज़र करा भी मिल जाएगा, अच्छी कंडीशन में, साफ़ कंडीशन में। एंड पे लेज़र करा की मालूमात भी दी गई हैं, उस पर भी आप देख सकते हैं वीडियो के एंड तक। और मालिक का रब्ता नंबर भी एंड पे दिया जा रहा है, उस नंबर पर भी आप रब्ता कर सकते हैं। बैक में आपको होगी यानी मुकम्मल जो है सेटअप इसका, जो आप वो भी लेना चाहते हैं, अगर आप ट्रैक्टर अलग से लेना चाहते हैं तो वो भी आपको मिल जाएगा। ये देख सकते हैं जी इसकी जो हांडे टूपे हैं वो आप दोस्तों के सामने है। बिल्कुल साफ़ और अच्छी कंडीशन में है, बिल्कुल साफ़ सुथरा ट्रैक्टर है आप दोस्तों के सामने जी। कंडीशन, कलर जो है वो आप दोस्तों के सामने है। कलर की कंडीशन वो आप दोस्त देख सकते हैं। खानेवाल की लोकेशन है, खानेवाल में ये ट्रैक्टर मौजूद है। अगर कोई भी भाई लेना चाहता हो तो रब्ता नंबर दिया जा रहा है, उस नंबर पर रब्ता करें। इंशाल्लाह आपके साथ पूरा ताउन किया जाएगा। फ्रंट में आपको जंगला, छतरी वगैरह, जो हुक वगैरह, वो मुकम्मल इसके साथ सामान लगा हुआ है। बिल्कुल अच्छी कंडीशन में, साफ़ कंडीशन में। कीमत इसकी जो है वो आपको बता देंगे। मालिक का रब्ता नंबर दिया जा रहा है, उस नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। बहुत ही सस्ता ट्रैक्टर है, बहुत ही मुनासिब कीमत में आपको ये ट्रैक्टर मिल जाएगा। वेट वगैरह तो इसके साथ ही आते हैं, वो आपको पता है कि इसके जो दबंग के वेट वगैरह है वो इसके साथ ही मौजूद होते हैं। तो आप दोस्तों के सामने जी बहुत ही कम चला हुआ है, जिस तरह आप दोस्त देख सकते हैं जी। इसकी कंडीशन आप दोस्तों के सामने है जी। यह जी कंडीशन, कलर की क्वालिटी चेक कर सकते हैं। बिल्कुल बहुत ही अच्छी कंडीशन में, बहुत ही साफ़ कंडीशन में। दबंग का बेहतरीन ट्रैक्टर और बहुत ही पावरफुल ये ट्रैक्टर माना जाता है। और कुछ दोस्त कहते हैं कि दबंग की जो कंप्लेन है वो बहुत ज़्यादा आती है, तो वो ज़्यादती की वजह से आती है। जब हम लोग ज़्यादती करते हैं तो ट्रैक्टर के साथ ज़ाहिर सी बात है कि वो उसके जो है, उसकी जो कंप्लेन है वो तो आएगी ही। तो ये देख सकते हैं ये आप दोस्तों के सामने 12 लाख रुपए इस ट्रैक्टर की डिमांड है, अकेले ट्रैक्टर की। और जो इसकी साउंड वगैरह की वीडियो है वो आपको दिखाएंगे। और लेज़र करा की डिमांड 5 लाख रुपए जो कंपनी है वो लिखी हुई है, और 2 सीज़न चला हुआ ट्रैक्टर है। रब्ता नंबर दे दिया गया, उस नंबर पर रब्ता करें। 2 सीज़न लेज़र करा चला हुआ है। मेरे ख्याल में ट्रैक्टर तो बहुत ही कम चला हुआ नज़र आ रहा है। आप दोस्त देख सकते हैं जी आप दोस्तों के सामने कंडीशन, अच्छी कंडीशन में, साफ़ कंडीशन में। यह जी इसकी कंडीशन आप दोस्तों के सामने है। बहुत ही अच्छी कंडीशन में, बहुत ही साफ़ कंडीशन में आपको ये ट्रैक्टर मिल जाएगा। टायरों की कंडीशन आप दोस्तों के सामने है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें।